जैसे कि आप सब जानते हैं, ये है मधु का घर। यहाँ पर सुबह का समय है और सभी लोग सोए हुए हैं। आइए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। यहाँ पर हरिया जोर जोर से खर्राटे ले रहा होता है। मनोज के बाबूजी, आप थोड़े धीरे खर्राटे लीजिए, सभी लोग सो रहे हैं। इतना कहकर सीता वापस सो जाती है। यहाँ पर हरिया के खर्राटे बंद नहीं होते हैं, वो खर्राटे और जोर जोर से लेने लगता है। अरे यार दीदी, दादू के खर्राटे ने तो मेरा दिमाग खराब कर दिया है। इन खर्राटों से मैं सो नहीं पा रही हूँ। अरे कुछ नहीं होता, चल चल सो जा और मुझे भी सोने दे। इतना कहकर चिंकी वापस सो जाती है। अरे यार दादू तो और जोर जोर से खर्राटे ले रहे हैं, मुझे सोने ही नहीं दे रहे। एक काम करती हूँ, उन्हें जगाती हूँ और जगाकर उनसे कहती हूँ कि वो थोड़े धीरे खर्राटे लें। चिमकांडी उठकर हरिया को जगाने के लिए जाने लगती है। अरे यार दादू तो जोर जोर से खर्राटे ले रहे हैं, मैं जल्दी से जाकर दादू को जगा देती हूँ और उनसे कहती हूँ कि वो अपने खर्राटे थोड़े धीमे कर लें। चिमकांडी हरिया को जगाने के लिए आ जाती है। अरे दादू, आप थोड़े धीरे खर्राटे लो ना, मुझे नींद नहीं आ रही है, प्लीज आप थोड़े धीरे खर्राटे लो। अरे अरे बेटा बेटा, मुझे क्यों जगा रही हो इतनी सुबह सुबह? दादू, आप बहुत जोर जोर से खर्राटे ले रहे हो, आपके खर्राटों से मेरी नींद उड़ गई। ठीक है बेटा, अब मैं नहीं लूंगा, तुम जाकर आराम से सो जाओ। इतना सुनकर चिमकांडी जाने लगती है। चलो अब चलती हूँ, अब दादू खर्राटे नहीं लेंगे, अब जाकर एक झपकी मार लेती हूँ, वैसे भी सुबह हो गई है। चलो अब मैं भी सो जाती हूँ, वैसे भी टिंकी दीदी तो अभी तक सोई नहीं है, उन्हें खर्राटों से तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, तो फिर मैं भी सो जाती हूँ। चिमकांडी जाकर सो जाती है। आज मधु और मनोज दोनों जमीन पर सोए हुए हैं। पापा, मम्मा मम्मा उठाओ उठाओ, सुबह हो गई, पापा पापा उठाओ। तभी मधु की आँख खुल जाती है। अरे बेटा, तुम इतने जल्दी उठ गए। ठीक है, तो फिर मैं भी उठ जाती हूँ। उठ जाइए मुन्नी के बाबूजी, आपको खेत भी तो जाना है, जल्दी से उठ जाइए। अरे मेरा बच्चा इतने जल्दी उठ गया, अब मैं भी उठ जाता हूँ। आजा मुन्ना, मेरे पास आजा, चल हम लोग दादी दादाजी को जगाने चलते हैं। चल चल मुन्ना, हम तेरे दादी दादाजी को उठाते हैं, चल चल। मैं जल्दी से बिस्तर को उठा देती हूँ, अब सुबह हो गई है, अच्छा नहीं लगता बाहर कपड़े डले रहे। चलो मैं जल्दी से इसको उठा लेती हूँ। चलो मैं इन्हें रख देती हूँ। माँ बाबूजी उठ जाइए, सुबह हो गई है। हाँ बेटा, मैं उठ ही रहा था, वो तो लंबे सफर के बाद मैं थक गया था, इसलिए मैं ज्यादा देर तक सो रहा था। हाँ बेटा, मैं भी कुछ आज ज्यादा ही सो गई, अब जल्दी से उठ जाती हूँ। मनोज बेटा, हम लोग तो उठ गए, पर बहुरिया कहाँ पर है? हाँ माँ, वो तो कब की उठ गई, वो तो अब चाय बनाने के लिए गई है। अच्छा बेटा, मैं भी जाकर गाय के दर्शन कराती हूँ। मैं जाकर जल्दी से गाय से मिलाती हूँ, देखती हूँ वो कैसी है। हाँ हाँ, मैं भी उठ जाता हूँ जल्दी से। बाबूजी, आप थोड़े देर के लिए मुन्ने को संभाल लीजिए, मैं अभी जाकर आता हूँ। हाँ हाँ बेटा, क्यों नहीं, ला ला मुझे दे दे। मुन्ना मुन्ना, तू अपने दादा के पास बैठ, मैं अभी घूम कर आता हूँ खेत से। मनोज खेत की तरफ जाने लगता है। जय हो गौ माता की, सुबह सुबह आपके दर्शन करके तो मैं धन्य हो गई। लगता है गाय मुझे पहचान गई। हाँ हाँ लालू, मैं तेरी माँ हूँ। चलो तो मैं जाकर बहुरिया को देख कर आती हूँ, वो क्या कर रही है, उसकी थोड़ी मदद कर देती हूँ। अरे आज तो मैं कुछ ज्यादा ही सो गई, चलो अब उठ जाती हूँ। अरे ये महारानी भी तो अभी तक सोई हुई है, चलो मैं इसे जगा देती हूँ। एक काम करती हूँ, मैं इसके कान में जाकर चिल्ला देती हूँ, उस दिन इसने भी तो मेरे कान में चिल्लाया था। मैं आराम आराम से जाती हूँ। अरे त्या हो आप मेरे कान में इतनी डोलते क्यों चिल्ला रही हो, मुझे क्या वेला कल की मानो दी। उस दिन तूने मेरे कान में चिल्लाया था, आज मैंने तेरे कान में चिल्लाया, हिसाब बराबर। अब मैं दादू के पास जा रही हूँ। दादू सुप्रभात। अरे मुन्ना, आज तो तू दादू के गोद में आके बैठा है, मैं भी आती हूँ।
चिंकी हरिया के पास जाकर बैठ जाती है। दीदी दीदी दादू दादू दादू। हाँ मुन्ना, मैं ही तेरा दादू हूँ। आजा मुन्ना, मैं तेरे जुए देख देती हूँ। अरे बेटा, उसके तो बाल ही नहीं है, उसको कहाँ से जुए होंगे। जुजू नहीं। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।